नमस्कार दोस्तों। देखिए मेरे पास एक टावर होम थिएटर आया है रिपेयरिंग के लिए और ये ऐसे 2 टावर है जिसमें अभी इसमें एम्पलीफायर वगैरह सब सिस्टम इसके अंदर है और ऐसा ही सेम टू सेम दूसरा स्पीकर है उसके अंदर। तो इसके अंदर ये प्रॉब्लम आ रहा है, देखिए ऑन किया है मैंने। इसके अंदर ऊफर जो है ऊफर का आवाज़ नहीं आता है, लेकिन जो हाई से मिड है उनका आवाज़ आता है। और थोड़ी देर में ये आवाज़ भी ख़राब हो जाता है या खरखर आवाज़ करने लगता है, तो ये प्रॉब्लम इसके अंदर आता है। और दूसरे स्पीकर में सेम टू सेम यही प्रॉब्लम आता है। कभी ऑन करने के बाद दूसरे वाले स्पीकर में बास बजता है, सराउंड भी बजता है, लेकिन 5-1 मिनट के बाद ये प्रॉब्लम खरखर आने लगता है दोनों स्पीकर में। तो ये ऐसे प्रॉब्लम क्यों आता है ऐसे होम थिएटर में? तो चलिए देखते हैं। बहुत ही सारा बड़ा किट इसके अंदर लगा हुआ है और अच्छे क्वालिटी का ये होम थिएटर है। तो इसका बेस वगैरह भी बहुत बढ़िया है, क्योंकि इसके अंदर 20-50 जो आईसी होते हैं वो लगे हैं इसके अंदर। हाई पावर वाले आईसी है इसके अंदर। देखिए मैंने यहाँ पर चेक किया, यहाँ पर ऊफर का जो वायर है इसका, ये तो ओके दिखा रहा है। इसका मतलब ऊफर इसका ओके है, नो प्रॉब्लम, ऊफर का कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ये जो ऊफर आईसी है इसके अंदर जो 20-50 करके आईसी आते हैं, ये आईसी खराब हो जाते हैं। और ये दिखने में तो खराब दिखते नहीं है या कुछ ऊपर से जले हुए दिखते नहीं है। और ऑन करेंगे कभी कभी ऑन भी हो जाते हैं। कभी कभी इसके अंदर जो होम थिएटर है वो अच्छा भी चलता है, लेकिन 5-10 मिनट के बाद जब गर्म हो जाते हैं तो ये प्रॉब्लम आने लगता है कि इसके अंदर खरखर होने लगता है या ऑटोमेटिकली बंद पड़ने लगता है। तो ये सारे बहुत सारे इसके सिस्टम हैं। तो ये कैसे सॉल्व करेंगे? तो इसका एक ही सॉल्यूशन है दोस्तों, कि ये जो इसके आईसी होते हैं इसको चेंज कर डालो। खाली आप एक आईसी चेंज करेंगे तो ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व नहीं होने वाला। तो इसके लिए एक ही सॉल्यूशन है, वो है कि इसके अंदर जो चारों भी आईसी लगे हैं, तो चारों के चारों इसके अंदर से हमें बदलना पड़ेगा। और दूसरी बात ये है कि हम चारों आईसी क्यों बदल रहे हैं कि दूसरा वाला जो स्पीकर है उसके अंदर भी सेम टू सेम यही प्रॉब्लम इसके अंदर आता है। तो इसलिए उसको भी हमें चेंज करना पड़ेगा। नहीं तो हम दो जोड़ी भी कभी इसका निकाल लेते या दो आईसी दो जोड़ी नए बिठा लेते, तो भी ये हमारा एक स्पीकर का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता। लेकिन इसके अंदर होता क्या है, दोनों स्पीकर के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है। तो ऐसी प्रॉब्लम कभी आपके पास आता है तो देखिए, ये जो चारों भी आईसी है इसके अंदर, ये सब चेंज करना पड़ता है। ओके, तो यहाँ पर देखिए मैं अभी धीरे धीरे करके सब जो आईसी है इसके अंदर वो चेंज करूँगा। और थोड़ा सा मैं वीडियो स्किप करता हूँ, क्योंकि चारों भी आईसी का इसमें जो सोल्डरिंग है वो निकालना पड़ेगा, तो बहुत बड़ा लंबा वीडियो हो जाता है। तो ये सब जो आईसी है ये निकालने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। और ये आईसी कैसे है, कौन से नंबर के, मेरे हिसाब से तो 20-50 आईसी आते हैं इसके अंदर, लेकिन देखते हैं कि वही है या 20-30 करके आईसी भी आते हैं, वो है। लेकिन ये जो होम थिएटर है बहुत ही हेवी क्वालिटी का और अच्छा क्वालिटी का होम थिएटर है। तो इसके अंदर ज़रूर 20-50 करके जो आईसी आते हैं वो आईसी लगे हुए होंगे इसके अंदर। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि ऊपर से तो नंबर हमें नहीं दिख रहा है, लेकिन देखते हैं इसके अंदर कौन से आईसी लगे हुए। ओके, तो चलिए दो स्पीकर का तो मैंने यहाँ पर ट्राई कर लिया है और अभी दो का बाकी है। और कभी आपके पास ऐसा प्रॉब्लम कौन से भी होम थिएटर को आता है, ये होम थिएटर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, कौन से भी होम थिएटर के जो ऐसे ये प्रॉब्लम आते हैं, कभी थोड़ा सा चलने के बाद आवाज़ जो है खरखर करने लगती है या होम थिएटर डायरेक्टली आवाज़ बंद हो जाता है। बहुत सारे सिस्टम सिस्टम होते हैं इसके अंदर कि ये जो आवाज़ है इसका अलग अलग तरीके से जो आईसी खराब होते हैं तो आता है। कभी कभी ऐसा भी होता है, आवाज़ तो चालू रहता है लेकिन उसके अंदर थोड़ा सा खरखर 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 ऐसा आवाज़ आता है। तो ऐसे पोजीशन में बहुत सारे नए टेक्नीशियन होते हैं, वो थोड़ा सा चकरा जाते हैं कि अभी क्या करें।
आईसी चेंज करेंगे तो आईसी का तो आवाज़ आ रहा है, तो आईसी कैसे चेंज करें। लेकिन ये जो खरखर आवाज़ आता है ये तो नहीं जा रहा है, तो इसके लिए कौन से पार्ट चेंज करें। तो दोस्तों इसके लिए कौन सा भी पार्ट चेंज करने की ज़रूरत नहीं, जो भी आईसी इसके अंदर लगे हुए हैं वही चेंज करना है। देखिए यहाँ पर मैंने चारों की चारों जो आईसी है इसके अंदर निकाले हैं। देखिए कौन सा भी आईसी इसके अंदर ऐसा लग नहीं रहा है ये खराब है। देखिए एकदम नए जैसे दिख रहे हैं, इसमें कोई भी जला हुआ या फूटा हुआ आईसी नहीं दिख रहा है। ओके, तो चलिए मैं नया आईसी इसके अंदर लगाता हूँ और देखते हैं कि ये जो आईसी है ये हम लगाते हैं और देखते हैं कि हमारा ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होता है। ओके, तो देखिए मैंने चारों की चारों जो आईसी यहाँ पर मेरे पास है, अभी लगाता हूँ। लेकिन लगाने से पहले ये जो आईसी हीट बहुत होते हैं, तो इसके लिए हमें हीटिंग पेस्ट लगाना पड़ेगा यहाँ पर। तो चलिए मैं यहाँ पर जो हीटिंग पेस्ट है सब आईसी को पहले लगा देता हूँ, उसके बाद ये फिटिंग करता हूँ। ओके, ये देखिए इस तरह से ये फिटिंग करना पड़ेगा, डायरेक्टली यहाँ पर ये आईसी को नहीं लगाना है। ओके, ये देखिए इस तरह से, क्योंकि ये जो आईसी हम ऐसे लगाएंगे हीटिंग पेस्ट लगा के, तो ये ज़्यादा सर्विस देते हैं, जल्दी ख़राब नहीं होते। लेकिन डायरेक्टली हम लगाएंगे तो जल्दी ख़राब होने की संभावना होती है इसके अंदर, तो इसीलिए हमें इसको हीटिंग पेस्ट लगा के ही इसको फिटिंग करना है। ओके, बहुत सारे टेक्नीशियन जो है बिना ये हीटिंग पेस्ट लगा के ही आईसी लगा देते हैं, तो होता कुछ नहीं है। जितना ज़्यादा सर्विस देना चाहिए आईसी ने उतनी ज़्यादा वहाँ पर सर्विस नहीं दे पाते, तो इसलिए ये लगाना ज़रूरी है। ओके, तो चलिए यहाँ पर मैंने चारों की चारों जो यहाँ पर हीटिंग पेस्ट जो है लगा दिया है और डिस्कस भी कर लिया है जो होम थिएटर में इस आईसी की वजह से जो आने वाले प्रॉब्लम होते हैं उससे। तो देखिए यहाँ पर मैंने चारों की चारों आईसी यहाँ पर फिटिंग कर दिया है। तो अभी जल्दी से इसका जो बोर्ड है इसको भी फिटिंग कर लेते हैं और चेक करते हैं कि ये हमारा ऊपर चालू हुआ है या नहीं, क्योंकि अभी तो 100% चालू होना चाहिए, क्योंकि ऊपर तो ओके है और हमने ऊपर आईसी जो होते हैं वो भी डाल दिए हैं, तो ये ऑन ही होना चाहिए। तो सबसे पहले तो ये यहाँ पर स्क्रू लगाना पड़ेगा जो हीटसिंक पट्टी के लिए होते हैं। तो जल्दी से मैं यहाँ पर ये स्क्रू सब लगा देता हूँ और फिर हम ये बोर्ड जो है उसको भी फिटिंग कर लेते हैं। ओके, आपको बोर्ड देख के पता ही चला होगा कि ये जो होम थिएटर है या ये टावर होम थिएटर है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का होम थिएटर है। तो इससे पहले कि मैं आपको दिखाऊं, तो आप देख लो कि ये जो बोर्ड है बहुत सारा हेवी बोर्ड है और हीटसिंक भी बहुत ही बढ़िया दिया है इसके अंदर। तो चलिए यहाँ पर मैंने इसको फिटिंग कर दिया है और यहाँ पर सोल्डरिंग भी मैं कर देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि सबसे पहले हमें जो आईसी होते हैं ऊपर नीचे हो जाते हैं, इसीलिए उसको सबसे पहले फिटिंग करके फिर आपको यहाँ पर सोल्डरिंग करनी है। पहले सोल्डरिंग करेंगे तो कभी कभी फिटिंग में प्रॉब्लम आ जाता है, तो इसीलिए पहले फिटिंग कर लिया करो, उसके बाद यहाँ पर ही हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर 1 मिनट में सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो ऐसे जल्दी काम हो जाता है। ओके, तो यहाँ पर देखो ये सब हमारे जो आईसी थे जो नए बिठाए थे मैंने यहाँ पर, तो इसका सब मैंने ओके सोल्डरिंग कर दिया है और इसको थोड़ा सा भी क्लीन भी कर लेते हैं, क्योंकि जब हम सोल्डरिंग करते हैं तो किट जो होता है बहुत सारा गंदा हो जाता है, तो उसकी वजह से
बहुत सारा खराब दिखने लगता है किट के ऊपर, तो सबसे पहले उसको क्लीन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्लीन कैसे करना है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। ऐसा लगना नहीं चाहिए कि यहाँ पर आईसी पहले बाद में हमने डाले, ऐसे लगना चाहिए कि ये कंपनी का ही फिटिंग है। ओके, तो इस तरह से हम ये जो है काम करते हैं। तो देखिए क्लीन करने के बाद पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पर कोई अभी आईसी डाला है। ओके, तो चलिए देखते हैं अभी यहाँ पर ये क्लीन होने के बाद इसको ऑन करके। ओके, तो ये हो चुका हमारा क्लीन। तो ये देखिए यहाँ पर। ओके, मैं थोड़ा नज़दीक आपको जूम करके दिखाता हूँ कि कितना क्लीन दिख रहा है और लग रहा है क्या हमने अभी अभी ऐसी डाले है। ओके, इस तरह से काम होना चाहिए। चलो, तो यहाँ पर देखिए ये मैंने पूरी अभी फिटिंग कर लिया है और ये देखिए यहाँ पर अभी जो थिनर मैंने डाला था वो पूरा सूख गया है। और यहाँ पर जो किट है उसको भी मैं फिटिंग कर देता हूँ, उसके बाद चेक करेंगे। ओके, तो चलिए मैंने यहाँ पर फिटिंग तो कर लिया है और अभी मैं चेक किया। जो देखिए यहाँ पर ऊपर बज रहा है, आपको वाइब्रेशन दिखाई दे रहा होगा थोड़ा थोड़ा, क्योंकि ऊपर से पर्दा डाला है तो इसके ऊपर से ज़्यादा नहीं दिख रहा है, लेकिन नॉर्मल आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर ऊपर चालू हो गया है। खाली उसका साउंड नहीं सुना सकता क्योंकि कॉपीराइट का इश्यू आता है, तो इस वजह से आपको मैं साउंड नहीं सुना सकता। बाकी ये होम थिएटर अभी कंप्लीट ओके हो चुका है। ओके, और दूसरा स्पीकर भी इसका कंप्लीट ओके हो चुका है, तो वो भी मैंने चेक कर लिया। अभी देखिए मैं आपको यहाँ पर वूफर का जो वाइब्रेशन है वो भी दिखा दूंगा। तो कैसे दिखाता हूँ वो भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले इसको दो चार स्क्रू है तो इसको मैं जल्दी से फिट कर देता हूँ यहाँ पर, और आपको वो वाइब्रेशन भी दिखाता हूँ कितना ज़ोर से ये वाइब्रेशन हो रहा है ऊपर का। बहुत ही बढ़िया और अच्छे क्वालिटी का ये जो होम थिएटर है। चलो तब तक मैं फिटिंग करता हूँ, तब तक आपने कभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे सारे वीडियो देखने के लिए। और ये वीडियो कभी आपको थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना। ओके, तो अभी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अभी देखिए यहाँ पर मैं ये फिटिंग करने के बाद आपको फिर इसका वाइब्रेशन दिखाता हूँ कितना जो वाइब्रेशन है, ये बढ़िया वाइब्रेशन है इसका ऊपर का। तो ऑन करने के बाद देखिए थोड़ा सा इसका ट्रायल लेते हैं, मैं ट्रायल लेता हूँ। यहाँ पर देखिए एक कागज़ लगा के यहाँ पर कितना अंदर खींच रहा है ये वाइब्रेशन में, देखिए यहाँ पर। ओके, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसा ही कुछ टॉपिक लेकर, ऐसा ही कुछ वीडियो लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।